क्या आपने कभी सोचा है कि यमुना नदी में कौन से राज बहते हैं? चलो पता करते हैं। यमुना नदी अपनी यात्रा हिमालय में यमुनोत्री ग्लेशियर से शुरू करती है। यह 1300 किलोमीटर से ज्यादा का सफर तय करती है। दिल्ली और आगरा जैसे बड़े शहरों से गुजरती है। रास्ते में यह चंबल, टोंस और बेतवा जैसी जरूरी सहायक नदियों से मिलती है। यमुना पीने, खेती और यहां तक कि बिजली के लिए भी पानी देती है। लेकिन प्रदूषण एक बड़ी समस्या है। फैक्ट्रियों और घरों से निकलने वाला कचरा नदी को गंदा कर रहा है और जानवरों को नुकसान पहुंचा रहा है। अगर हम सब मिलकर काम करें तो हम यमुना को बचाने में मदद कर सकते हैं। आखिरकार एक स्वस्थ नदी का मतलब है एक स्वस्थ भविष्य।